बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू नाज कुकिंग ऑफिशियल। आज हम बना रहे हैं हैदराबादी स्टाइल गुर्दे कलेजी फ्राई की रेसिपी, जो हर बाइट में लाजवाब टेस्ट और ज़बरदस्त मसालों का मज़ा लेकर आती है, जो कि बकरीद के मौके पर हर घर में बनाई जाती है। गुर्दे कलेजी फ्राई की रेसिपी रोटी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़बरदस्त होता है और ये हमारा ऑथेंटिक पुराना हर घर में बनाया जाने वाला नाश्ता है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, इसमें ऑयल गरम कर लेंगे और 2 मीडियम साइज़ के ऑनियन ऐड किए हैं। हाँ, जानती हूँ ये फ्राई की रेसिपी है, बट यहाँ पर इसमें मैंने थोड़ी सी ऑनियन ऐड की है और ये गुर्दे कलेजी और दिल का कॉम्बिनेशन है। इसको मैंने विनेगर और लेमन ऐड करके अच्छे से वॉश करके रख दिया था। अब यहाँ पर ऑनियन हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है, गोल्डन हो गई है। इसके बाद हम इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करेंगे और साल्ट टू टेस्ट ऐड करेंगे और मसालों को अच्छे से भूनेंगे, जिंजर गार्लिक के पेस्ट को। इसके बाद जाएगी हमारी रेड चिली पाउडर और थोड़ी सी हल्दी। मसाले ऐड करने के बाद ऑनियन में अच्छे से हम इसको भून लेंगे। अब इसमें गुर्दे और कलेजी डालकर हाई फ्लेम पर हम भूनेंगे ताकि सारे मसाले अंदर तक अब्जॉर्ब हो जाएं। और इसको अब हम यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। इसके बाद हम 15 से 20 मिनट इसको अच्छे से हाई फ्लेम पे कुक करेंगे। ये देख सकते हैं आप लोग, हमारी कलेजी बहुत अच्छे से गल गई है। इसी वजह से हमने इसको गलाने के लिए थोड़ा सा पानी ऐड करके ढककर इसको 20 मिनट तक लो फ्लेम पे पकाया था। अब इसमें ऐड करेंगे हम यहाँ पर फ्रेश गरम मसाले का पाउडर और 5 हमने यहाँ पर ग्रीन चिली ऐड कर दी हैं। जब तेल ऊपर आ जाए और मसाले खूबसूरत सा भून जाएं, तब हम यहाँ पर हरा धनिया ऐड कर देंगे और बस इसको 5 मिनट के लिए हम दम पर रख देंगे। तब तक हमारा ऑयल ऊपर आ जाएगा। कुछ इस तरह से बहुत ही मज़ेदार और ख़ूबसूरत सी हमारी गुर्दे कलेजी और दिल की रेसिपी बनके तैयार हो गई है। बस दोस्तों, तैयार है हमारी स्पाइसी, जूसी और सुपर डिलीशियस हैदराबादी गुर्दे कलेजी फ्राई। इसे गरम गरम रोटी, नान या पराठे के साथ सर्व कीजिए और घर वालों का दिल जीत लीजिए। बहुत ही आसान और बेसिक से मसालों के साथ बनके झटपट बनके तैयार होने वाली ज़बरदस्त सी रेसिपी है। ज़रूर रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। बिल्कुल सिंपल है, जल्दी बनने वाली। रेसिपी पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। यहाँ तक देखिए ये रेसिपी की तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं अगली नेक्स्ट यमी रेसिपी के साथ। अपने रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल, दुआ में रखिएगा मुझे याद। अल्लाह हाफ़िज़।